डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। U3 ई लर्निंग प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मेरा नाम तेज सिंह है। पिछली वीडियो में हमने ब्लैक एरोप्लेन चैप्टर में कुछ पैराग्राफ पढ़ाए थे। आज ब्लैक एरोप्लेन चैप्टर में उससे आगे के पैराग्राफ पढ़ाएंगे। He turned his aeroplane slowly to the north in front of my Dakota. उसने अपने वायुयान को उत्तर की ओर मेरे डैकोटा के सामने धीरे धीरे घुमाया, so that it would be easier for me to follow him, ताकि उसका पीछा करने में मेरे लिए आसानी हो जाए। I was very happy to go behind the strange aeroplane like an obedient child. एक विचित्र वायुयान के पीछे जाता हुआ एक आज्ञाकारी बालक की तरह मैं बहुत खुश था। After half an hour, the strange black aeroplane, आधे घंटे के बाद विचित्र काला वायुयान was still there in front of me in the clouds. अभी तक मेरे सामने काले बादलों में था। Now there was only enough fuel in the old Dakota last time to fly for 5 or 10 minutes more. 5 या 10 मिनट उड़ने के लिए पुराने डकोटा की अंतिम टंकी में केवल पर्याप्त ईंधन था। I was starting to feel frightened again. मैं दोबारा से डर महसूस करना आरंभ कर रहा था। But then he started to go down. परंतु फिर उसने नीचे उतरना आरंभ किया। And I followed through the storm. और मैंने तूफान में पीछा किया। Suddenly I came out of the clouds. अचानक मैं बादलों के बाहर आया and saw 2 long straight lines of light in front of me. और मेरे सामने रोशनी की 2 लंबी सीधी रेखाओं को देखा। It was a runway. यह एक हवाई पट्टी थी। An airport. एक हवाई अड्डा। I was safe. मैं सुरक्षित था। I turned to look for my friend in the black aeroplane. काले वायुयान में मेरे मित्र को देखने के लिए मैं मुड़ा। But the sky was empty. परंतु आकाश खाली था। There was nothing there. वहाँ कुछ नहीं था। The black aeroplane was gone. काला वायुयान जा चुका था। I could not see it anywhere. मैं यहाँ कुछ नहीं देख सका। I landed. मैं नीचे उतरा and was not sorry to walk away from the old Dakota near the control tower. और कंट्रोल टावर के नजदीक पुराने डकोटा से दूर चलकर मुझे अफसोस नहीं था। I went and asked a woman in the control center. मैं नियंत्रण केंद्र में गया और एक महिला से पूछा where I was, मैं कहाँ था, and who the other pilot was, और दूसरा पायलट कौन था। I wanted to say thank you. मैं धन्यवाद कहना चाहता था। She looked at me very strangely. उसने मेरी ओर विचित्र ढंग से देखा and then laughed. और फिर हंस पड़ी। Another aeroplane. दूसरा वायुयान up there in the storm. वहाँ इस तूफान में no aeroplanes were flying tonight. आज रात वायुयान नहीं उड़ रहे थे। Yours was the only one. तुम्हारा ही वायुयान उड़ रहा था, केवल एक। I could see on the radar. मैं रेडार पर देख सकी। So who helped me to arrive there safely without a compass or a radio and without
any more fuel in my tank. बिना एक कंपास या एक रेडियो और बिना मेरे टंकी में तेल के बिना और अधिक सुरक्षा पूर्वक पहुंचाने में किसने मेरी मदद की? Who was the pilot on the strange black aeroplane flying in the storm without lights? इस तूफान में बिना रोशनी के उड़ते हुए विचित्र काले वायुयान पर चालक कौन था? अब इसके क्वेश्चन देखें। पहला क्वेश्चन है व्हाट वाज स्टिल देयर आफ्टर हाफ एन आवर? आधे घंटे के बाद वहां क्या था? इसका आंसर है द ब्लैक एरोप्लेन वाज स्टिल देयर आफ्टर हाफ एन आवर। आधे घंटे के बाद वहां काला वायुयान था। अगला क्वेश्चन है व्हाई डिड ही स्टार्ट टू फील फ्राइटेंड अगेन? वह दोबारा से डर महसूस करना क्यों आरंभ किया? इसका आंसर है he started to feel frightened again because there was only 5 or 10 minutes fuel in the tanks. उसने डर महसूस करना आरंभ किया क्योंकि वहां केवल 5 या 10 मिनट के लिए टंकी में पर्याप्त ईंधन था। क्वेश्चन तीसरा है What did he see when he came out of the clouds? जब वह बादलों के बाहर आया तो उसने क्या देखा? आंसर है he saw the runway before him. उसने अपने सामने एक हवाई पट्टी को देखा। अगला क्वेश्चन है how did he feel while following the other aeroplane? दूसरे वायुयान का पीछा करते हुए उसने कैसा महसूस किया? इसका आंसर है he felt very happy. वह बहुत खुश महसूस कर रहा था। अगला क्वेश्चन है what did he ask the woman in the control center? के नियंत्रण केंद्र में उसने महिला से क्या पूछा? इसका आंसर है he asked her where he was and who the other pilot was. उसने उससे पूछा कि वह कहाँ था और दूसरा चालक कौन था। अगला क्वेश्चन है why did he want to meet the pilot of the black aeroplane? वह काले वायुयान के चालक से क्यों मिलना चाहता था? इसका आंसर है he wanted to thank him for his help. वह उसकी सहायता के लिए धन्यवाद करना चाहता था। आशा करता हूं कि आपने अच्छी तरह सीख लिया है। इसके बारे में कमेंट दें। धन्यवाद।